अस्सलामुअलैकुम जी। अपने पिजन में लोग में दोस्तों वेलकम बैक कहते हैं। तो दोस्तों आज फिर अपनी छत पे आए हुए हैं। तबीयत भी दोस्तों बड़ी ख़राब हुई है। कल से जो था ना बुखार नज़ला ज़ुकाम दोस्तों बहुत बुरी कंडीशन हुई हुई है। तो दोस्तों बस ये कुछ दिनों से ज़रा मसरूफ़ थे। आपको पता है कि जैसे कि भाई की शादी है तो उसमें मसरूफ़ हुए हुए थे। तो कल अल्हम्दुलिल्लाह जी जाहिद भाई का निकाह हो गया जी। तो बाकी 19 और 20 और 21 ये 3 डेट हैं। एक हफ्ते की बात है दोस्तों, फिर हम इंशाल्लाह प्रॉपर तरीके से फ्री हो जाएंगे। तो दोस्तों मौसम ने तो क्या तो अखीर कर दिया है लाहौर के मौसम ने। ये देखें जी क्या हालत हुई, देखें क्या बंदा कबूतर बाहर निकाले क्या शौक करे। ये देखें जी धर्मपुरा तो बिल्कुल गायब हुआ हुआ ना, वो तो नज़र ही नहीं आ रहा। ये देखें ये मियाँ मीर वाली साइड है दोस्तों, यह आसमान है। ये देखो चीलों को देखो क्या लग रही है। यह इलाके नेड़े ही गया दोस्तों, तो देखो की लगती पई ऊपर ऐसी स्मोक हुई हुई है कि मैं कहता हूँ रिकॉर्ड कायम हो गया दोस्तों। बाकी अल्लाह पाक अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे जानवरों को भी इंसानों को भी दोस्तों और परिंदों को भी, क्योंकि बहुत कंडीशन बुरी हो गई है दोस्तों। सांस लेना भी जो है ना वो भी बड़ा, मैं कहता हूँ कि सांस नहीं लिया जा रहा। कबूतर भी देखें कैसे मुरझा के बैठे हुए हैं। ये देखें कोई एक्टिव नहीं है परिंदा बीच में। बाकी ये है कि कुछ एक्टिव है और कुछ ऐसे ही लमके हुए हैं। तो दोस्तों ठंड से फील कर रहे हैं कबूतर। और उत्ते ਤੁਹਾਡੇ ਭਰਾ ਦੀ भी ठंड ना बुरी हालत हो गई थी दोस्तों, वहाँ कहीं लगी है चेस्ट में मेरे इतनी पेन है मैं आपको क्या बताऊँ। लेकिन दोस्तों ना 3-4 दिन दोस्तों वीडियो शेयर नहीं हो पाई, तदे मैं क्या यार भरावा ने वीडियो भी शेयर करिए। तो ये जी एक पट्टी शवाग ने पकड़ी थी, मैं भी लेके आया दोस्तों। गोल की हुई पट्टी है, तो बड़ी एंटीक पट्टी है ये दोस्तों, बहुत उड़ने वाला पीस है ये। और इंशाल्लाह उम्मीद है अल्लाह के घर में कि ये इंशाल्लाह उड़ेगा भी अच्छा। तो बाकी अपनी उम्मीद पे दोस्तों दुनिया कायम है, हमने तो रिस्क लेना है छोड़ने का। बाकी उड़ना ना उड़ना वो इनकी नस्ल पे डिपेंड करता है, नस्ल वाइज भी। और जितनी को हमारी परख है दोस्तों उसके लिहाज से भी कबूतर पट्टी तो ये माशाल्लाह हमें पसंद है अल्हम्दुलिल्लाह। उड़ने वाली चीज़ है। ये देखें चील पास से गुजरी है कैसे एक्टिव हो गई है, ये देखें। तो बाकी दोस्तों कबूतर शबूतर तो अभी फ़िलहाल बाहर कोई नहीं निकाल रहे, ठीक है। अब जो नए परिंदे हैं उस्ताद जी से बात हुई थी उस्ताद बशानी खान साहब से, तो उन्होंने यही कहा था कि यार उनकी कर सकने हैं मौसम की हेरा फेरी की वजह तो अही नहीं कबूतर तो काफ़ी के झाग बझू भी लिए, कोई ज़ाया भी हो गए बीच में दोस्तों, ये मौसम की नज़र हो गए। तो बाकी ये कि उस्ताद जी यही कह रहे थे कि यार बाकी फिर डायरेक्ट पुटाइयाँ ही दे देंगे। अब इसके अलावा तो हल कोई भी नहीं है इसका। तो ये देखिए ना मौसम की क्या हालात हुए हैं, ये देखिए स्मोक से बुरा हाल हुआ हुआ। बाकी लगे इंशाल्लाह ताला ये शादी शुदी गुजरती है तो फिर अपने सेटअप के बारे में उन्नी देर चलो कुछ नहीं ना, तो बंदा किसी ना किसी के दोस्तों कम लगा रहता। तो ये है कि चलो हम ज़रा इसे बेड शेड बनाएंगे इंशाल्लाह ताला, छत छुत का काम स्टार्ट करते हैं। बस ये गिनती के 12-13 दिन रह गए इंशाल्लाह ताला, महीना क्लोज होना तो इंशाल्लाह ताला सी 3-4 तारीख तक काम शुरू कर देना दोस्तों। तो सबसे पहला काम तो ये सीढ़ी का, सीढ़ी वाला निज़ाम करिए। उस तो बाद दोस्तों है बेड शेड जाल शाल सब कुछ उतर जाएगा इंशाल्लाह। खुडा शुडा ये वाला जो है ये सारा टूट शूट जाएगा, नए सिरे से दीवारें होंगी, नए सिरे से सारा काम होगा इंशाल्लाह। तो पेंट शेंट भी अपना जो है वही रखेंगे। तो बाकी इंशाल्लाह ताला दोस्तों कोशिश तो पूरी है कि भाइयों को अच्छे से अच्छा शौक़ दिखाएं यार। बाकी इज़्ज़त ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में, उसका हम दावा नहीं कर सकते दोस्तों। एक ये बच्चा माशाल्लाह ये मैं लेके आया था दोस्तों, ये देखें। उधर भी दोस्तों खुडा शुडा तैयार हो गया हुआ है। तो बाकी इंशाल्लाह ताला रह गया जाल शाल का सिस्टम। जाल भी मैंने ख़रीद लिया हुआ, वो भी इंशाल्लाह अब देखते हैं या इशफाक की छत पे रखते हैं या अपनी छत पे, दोनों में से एक आधा सीन चलाते हैं।
तो खुदा शुदा बन गया हुआ मेरा तो माइंड जोड़ो का ही है, क्योंकि मैंने दोस्तों घर होता नहीं हूँ, रात को ही घर जाना होता है। तो फिर जाल रखने का फायदा कोई नहीं, जाल आस्ते रहा ना बंदा 24 घंटे थले रहे। अब इधर का ये हमें फ़ायदा है कि चलो उस्ताद जी सामने दुकान है हमारी, तो ये कि चलो कोई आके बैठ भी जाता है, या कोई कबूतर शॉर्ट हो जाता है तो चलो वापसी अगर उसकी हो भी जाती है तो इसका ये है कि उस्ताद जी उधर होते हैं दुकान पे, इजीली आके बंद कर लेते हैं। तो कल इंशाल्लाह ताला बुध है, कल का हमने इरादा भी बनाया हुआ तनवीर भाई की तरफ भी जाने का, भी माशाल्लाह आ गए हुए हैं पाकिस्तान। तो गुजरात का सीन बना हुआ, कल की वीडियो इंशाल्लाह ताला उनके साथ शेयर करेंगे। तो बाकी दोस्तों एक ये छोटी सी वीडियो भाइयों के साथ बनानी थी। बाकी कुछ उस्ताद ने मसाला जात तो बनाए हुए कबूतरों के लिए, वो भी भाइयों को दिखाते हैं। देखो ना सारा निज़ाम इंशाल्लाह ताला दोस्तों तुरया भी नहीं जा रहा, यकीन मनो है हालत होगी। ये देखे जी, ये उस्ताद ने कुछ चूरन शूरन बनाया हुआ कबूतरों के लिए। इनमें दोस्तों काफ़ी चीज़ें डलती हैं, काफ़ी तो दोस्तों को पता भी है कि यार ये किन चीज़ों से तैयार होती है, लेकिन हमारी कुछ दोस्तों दावा नहीं कर सकते, हो सकता काफ़ी उस्तादां नूं पता भी होवे, लेकिन हमने इनमें से काफ़ी चीज़ें डिफरेंट डालते हैं, जिससे एक कबूतरों का इस मौसम में दोस्तों पोर्ट का बड़ा इशू है। पोर्ट का जो पोर्ट बचा गया ना कबूतर की, समझ लो वो कबूतर बचा गया अपने। तो उम्मीद है इंशाल्लाह ताला कबूतर बचे रहेंगे दोस्तों, ये बचे रहे तो इंशाल्लाह ताला भाइयों को शौक़ देखने को मिलेगा, और अच्छा शौक़ देखने को मिलेगा, और इंशाल्लाह अच्छे उस्तादों के साथ शौक़ करके आपको दिखाऊंगा कि आपका भाई भी इन्ने को जोगा है। तो दोस्तों कोशिश अपनी जारी सारी हैगी है। बाकी इंशाल्लाह मेन चीज़ हैगी खुडियां दी, ए सैटमेंट कर लीए, उस तो बाद फिर इंशाल्लाह ताला कबूतर अपने को रेडी ने, तो पट्ठी पुट्ठे अपने जो तैयार हुए हैं वो हैं। बाकी ये है कि चलो कुछ कबूतर छोड़ भी रहे हैं, कुछ बच्चे हिच्चे पल रहे हैं नीचे, वो भी छोड़ेंगे इंशाल्लाह। तो ये कि परिंदों शरिंदों पर फोकस दे रहे हैं अपना। अब मेन चीज़ जो है ना वो है हमारे खुडे, वो इंशाल्लाह हम रेडी करते हैं। अब ये सिर्फ शादी का वेट कर रहे हैं गुजर जे, तो फिर इंशाल्लाह ताला इसे कंटिन्यू करें। ये देखे ना पट्ठा ही मेरा बड़ा अच्छा घर का पट्ठा उड़ रहा है जी, और वो भी देखो वो भी सुजया है बेचारा। तो मौसम ऐसा है दोस्तों, मौसम का मैं वे लो ताड़ा भरा भी लमक गया गर्मी की वजह तो, सॉरी स्मोक की वजह तो। बाकी अल्लाह ताला हैगा दोस्तों कम करने वाला, उनके कम च असी अमल दखल नहीं कर सकते। जो चीज़ साढ़े वास्ते बेहतर हैगी अल्लाह ने वही चीज़ सानू अता करनी है। तो बाकी यही है कि हम दुआ ही कर सकते हैं सब भाई मिल के, या पूरी दुनिया मिल के दुआ ही कर सकती कि अल्लाह कोई रहमत दी बारिशां कर, ताकि मौसम मूसम खोले, तो कोई भरावां नूं शौक भी दिखाइए तो साढ़े शौक भी पूरे हों। हम तो यही चीज़ें कर सकते हैं। तो बाकी दोस्तों इस मौसमों में यही भाइयों से रिक्वेस्ट है कि अपने कबूतर शबूतर बचाओ। एक बच्चा भी ढीला हो गया साड़ा, ये दोस्तों वो नीचे से जो बच्चे आए थे देखे, ये भी ढीला हो गया बच्चा। तो बाकी कोई नहीं इंशाल्लाह हो जाएगा बेहतर, ढीला हो जाए दोस्तों मरे ना बस, अगों असीं बचा लेंगे इंशाल्लाह। तो दोस्तों चैनल को मेरा भाई सब्सक्राइब कीजिएगा यार, बड़े दिनों बाद आप भाइयों के साथ वीडियो बना रहे हैं, मोस्टली कुछ 3-4 दिन तो हो ही गए हैं। तो बाकी दोस्तों चैनल को मेरा भाई ज़्यादा से ज़्यादा यार सपोर्ट कीजिएगा। तो हमें इजाज़त दे जी, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।